السلام علیکم. لو سٹاک کے ساتھ انور مقصود آپ کی خدمت میں. سری لنکا کی ٹیم 3 ون ڈے کھیلنے کے لیے پاکستان آئی اور چلی گئی. میچز کا رزلٹ آپ نے سنا بھی اور اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی. اسی سیریز سے بات کرنے کے لیے ہم نے زحمت دی ہے. آئیے ملاقات کرتے ہیں. السلام علیکم. رانا ٹونگا. کیا مطلب؟ یو آر سٹنگ بیہائنڈ دا وکٹ. یس یو آر سٹنگ بیہائنڈ دا وکٹ. وین یو آر سٹنگ بیہائنڈ دا وکٹ یو آسک می ون کوشچن. یو سیڈ سم تھنگ. آئی سیڈ رانا ٹونگا. میں نے السلام علیکم کہا. یس دیٹ از گریٹنگ. آئی نو ان پاکستانی از گریٹنگ. آئی سیڈ رانا ٹونگا. ڈو یو نو دا نیشنل لینگویج آف سری لنکا؟ نہیں. نو یو مسٹ نو دی نیشنل لینگویج آف سری لنکا بیکاز پاکستان سری لنکا فرینڈس. جی جی. آپ سری لنکن ہیں. واٹ ڈو یو تھنک آئی ایم جرمن؟ نہیں میں ایسی پوچھ. واٹ ڈو یو تھنک آئی ایم جرمن؟ یو آر سیٹنگ آن مائی فیس. یو سیٹنگ ان فرنٹ آف اے سری لنکن آسکنگ دیٹ آئی ایم اے سری لنکن. نہیں نہیں میں آئی ایم سری لنکن. جی جی. آئی ایم سری لنکن. اچھا مجھ سے جب آپ بات کر رہے تھے فون پہ میری آپ سے بات ہوئی تھی تو آپ تو اردو بول رہے تھے. تھوڑا تھوڑا. آئی میرڈ پاکستانی. آئی نو تھوڑا تھوڑا اردو. ناٹ فل بات تھوڑا تھوڑا. اچھا میرا پروگرام کیونکہ اردو میں ہے یا تو لہٰذا اگر کیونکہ لوگ دیکھ سن رہے ہوں گے آپ کو دیکھ رہے ہیں. آئی کین ٹرائی. آئی کین ٹرائی. اچھا کیا کرتے؟ آئی رائٹ ریویو. اسپورٹ کے بارے میں اخبار میں ریویو ڈالتا. اچھا آپ صحافی ہیں. پاکستان کیسے آنا ہوا؟ پاکستان آئی کیم ود دا سری لنکن ٹیم. سری لنکن ٹیم کا ساتھ آنا ابھی جانا بہت مشکل. واپس جانا سری لنکا. گوئنگ بیک سری لنکا از ڈیفیکلٹ. کیوں؟ بیکاز پاسپورٹ چوری ہو گیا. کیسے؟ ہیں کیسے؟ یو مین ہاؤ؟ پاسپورٹ جب چوری ہو رہا تھا تو ہم ادھر نہیں تھا. اگر ہم ادھر ہوتا ان پرسن چوری ہوتا ہم بتاتا کہ کیسا ہو رہا تھا. مجھے بہت دکھ ہوا. ہم کو نہیں ہوا. کیوں؟ نو ہم پاسپورٹ غائب ہو گیا. اگر ہم غائب ہو جاتا تو پاسپورٹ کا کیا؟ واٹ واز دی میننگ آف دا پاسپورٹ؟ نتھنگ. ادھر غائب ہو سکتا تھا. آپ کی ٹیم 3 ون ڈے انٹرنیشنلز کھیلنے کے لیے پاکستان آئی تھی. یس بات یہ انڈیا پاکستان سری لنکا. ابھی کیا ادھر پاکستان میں کوئی دوسرا ٹیم آنے کا واسطے ناٹ ریڈی. پاکستان انڈیا فرینڈ شپ. ہم بولا چلے گا ادھر کھیلے گا. ہم سب اس بات پہ آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ لوگوں کے مشکور ہیں کہ آپ لوگ پاکستان میچ کھیلنے کے لیے آئے. لیکن ابھی پرابلم کیا؟ آنے کے بعد آپ کا بورڈ کا چیئرمین واز ٹاکنگ جیت جائیں گے. ویل ول. اور ادھر کا کوچ بولتا ہے یہ تو جیتا. اور آپ کا کپتان بولتا میچز ہمارا پاکٹ کے اندر. اور وہ تمہارا کمنٹریٹر بولتا کہ مرلی دھرن اور وہ دوسرا نہیں ہمارا مینڈس اس کا میجک فنش. پہلا میچ تو ہم آسانی سے جیت گئے تھے. نو کریکٹ. اٹس دی ادر وے راؤنڈ. اٹ از ہم لوگ آسانی سے ہار گیا تھا. کیا مطلب ہار گیا تھا؟ ایکچولی مرلی دھرن ٹک می ایٹ اے کارنر. بفور دا میچ مرلی دھرن ٹک می ایٹ دا کارنر. مرلی دھرن ٹولڈ می. بولا مرلی دھرن میرے کو بولا کہ دیز آر پاکستانی مائی فرینڈز آر فرینڈز. اور ادھر ان لوگ نے ریسپشن بہت اچھا ڈالا. ایک میچ ہارنا منگتا. وی لاسٹ ون میچ ڈیلیبریٹلی جان جان کے. بھائی انٹرنیشنل کرکٹ میں جان بوجھ کے کوئی نہیں ہارتا. ایکسکیوز می پلیز. آپ کا ٹیم نیشنل کرکٹ کا قابل نہیں.
इंटरनेशनल क्रिकेट यू आर टॉकिंग, सेनेट में आपका ये चेयरमैन जो है बोर्ड का उसको बुलाता, कैप्टन को बुलाता और कोच को बुलाता, ओनली टू आस्क हाउ डिड यू नॉट मैनेज टू मेक स्कोर 75 के ऊपर, कैसे आउट रहा? जी हाँ, सही है। यस, तुम्हारा सेनेट के पास कोई और काम नहीं? दरअसल पूरी कौम बहुत शर्मिंदा है सेनेट से। नहीं, सेनेट से नहीं, अच्छा हमारी क्रिकेट टीम के 75 रन पे आउट होने की वजह से। इट वाज अ ब्रिलियंट स्कोर, 75 रन। यस मिस्टर मकसूद, इट वाज ब्रिलियंट, 75 रन्स अगेंस्ट श्रीलंका, ब्रिलियंट स्कोर। देखो, नाउ कम टू द पॉइंट, द कमिंग बैक टू द पॉइंट इज के 22 रन का ऊपर तुम्हारा सिक्स प्लेयर, ये मत करें, अच्छा नहीं है, आउट हो गया। हाँ, ये हमारा आउट, ये देखा ना, ऐसे आउट होता ये इशारा देता। अच्छा ठीक है, 22 रन पे आपका सिक्स प्लेयर, ओके। अगर हम लोग चाहता तो 30 रन का ऊपर तुम्हारा पूरा टीम उधर ग्राउंड में, लेकिन जय सूर्या। नहीं, क्या मतलब, आपने 75 रन जानबूझ के बनवाए हमारे? यस, इसलिए बनाया, हम लोग चाहता तो 30 रन के ऊपर भी तुम्हारा टीम हो सकता था, बट जय सूर्या टोल्ड मी, ही टुक मी टू द अदर कॉर्नर ऑफ द स्टेडियम और बोला कि इनको 30 रन पे नहीं आउट करना, 30 रन पे ऐसे नहीं आउट करना कि अगर 30 रन पे आउट कर दिया तो पाकिस्तान बना लेता वर्ल्ड रिकॉर्ड, और श्रीलंका नहीं चाहता कि पाकिस्तान श्रीलंका के खिलाफ में कोई वर्ल्ड रिकॉर्ड बना था। मैं आपसे एक बात कहूं, पाकिस्तान के हालात देख के आप लोगों को यहां नहीं आना चाहिए। पाकिस्तान का हालात चौकस, फाइन, अगर क्रिकेट टीम का हालात हमको पता होता इधर नहीं आता श्रीलंकन, एक्सक्यूज मी टू से दैट। हमारी क्रिकेट टीम के हालात तो ठीक है, हम उनका माली हालात का बात नहीं कर रहा, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट देयर मॉनेटरी प्रॉब्लम। आपका मुल्क का प्रेसिडेंट मिस्टर जरदारी रिफ्यूज टू मीट पाकिस्तान क्रिकेट टीम। जी, वो असल मना किया, नहीं वो मसरूफ थे इस वजह से मना किया है। आप देखिएगा, इस शिकस्त के बाद जो हम लोग हारे हैं आप लोगों से, हमारी क्रिकेट टीम में नए चेहरे आएंगे। आपका इधर कराची में वन जर्नलिस्ट होता, हे हैपन टू नो मी, वो जर्नलिस्ट मेरे को इन्फॉर्मेशन पास ऑन किया कि क्या शरीफ, मिस्टर शरीफ का दौर में, टाइम में, नवाज शरीफ साहब के दौर टेन्योर में पीपल्स पार्टी का जितना भी वर्कर्स को किकआउट किया, अभी पीपल्स पार्टी बोला कि इधर जो है इनको 11 को क्रिकेट टीम में डालो, उनमें से 11 को क्रिकेट टीम में डालो। सर, ऐसा कैसे हो सकता है? बिकॉज क्रिकेट में पाकिस्तान में माल बहुत, टू मच ऑफ कैश। आप सिर्फ क्रिकेट की बात करें तो बेहतर होगा। मैं आपको बोलता है, आई टेल यू, कि आप लोग गॉड का थैंक यू बोलो। हम तो शुक्र हमेशा अदा करते हैं गॉड का। ज्यादा करो। क्यों? इसलिए कि आपका कंट्री का हालात ठीक नहीं। क्या कह रहे हैं आप? देखो, आई टेल यू, यू आर सिटिंग बिहाइंड द विकेट, आई टेल यू वन थिंग, के शुक्र करो तुम्हारा मुल्क का हालात ठीक नहीं। अगर तुम्हारा मुल्क का हालात ठीक नहीं और इंडिया में ब्लास्ट हो गया, अगर इंडिया में ब्लास्ट नहीं होता, तुम्हारा मुल्क का हालात अगर ठीक होता और अगर इंडिया का टीम इधर पाकिस्तान आ जाता तो मालूम क्या होता? क्या होता? 1000 रन सहवाग, 1000 रन गंभीर, 2000 फॉर लॉस ऑफ नो विकेट। इंडिया का खिलाड़ी को सिर्फ दहशतगर्द आउट कर सकता था इधर पाकिस्तान। आप कैसी बात कर रहे हैं? हमारी टीम बहुत अच्छी है, हा? हमारी टीम बहुत अच्छी है। तुम्हारा प्लेयर्स के अंदर में टीम स्प्रिट नहीं। अगर टीम में स्प्रिट होता तो ये तुम्हारा टीम होटल में स्प्रिट को हाथ नहीं लगाता। आप क्या बात कर रहे हैं? हमारे लड़के मुसलमान हैं, वो स्प्रिट से दूर रहते हैं। श्रीलंका के अंदर तुम्हारा दो प्लेयर हमको दो बॉटल दिया, तोहफे में दिया होगा। नो, बोला कीप इट, हम लोग को परमिशन नहीं। और एवरी आफ्टर 5 मिनट्स दे यूज्ड टू कम एंड नॉक, बॉटल्स आर देयर। आप गलत बात कर रहे हैं, आप गलत कह रहे हैं। आई एम टॉकिंग रॉन्ग जी। नो श्रीलंकन लाइज, श्रीलंकन झूठ नहीं बोलता। मेरे ख्याल में आप सिर्फ अगर क्रिकेट पे बात करें तो बेहतर। आई एम टॉकिंग क्रिकेट, इफ यू टॉक ऑफ क्रिकेट,
तो पाकिस्तान से क्रिकेट इज गॉन, फिनिश, खत्म। जहां तक हमारी क्रिकेट टीम का ताल्लुक है जी, दुनिया मानती है कि वो अच्छे खिलाड़ी हैं। आई कांट से शट अप टू यू एज रिस्पेक्ट, बट यू शुड लिसन टू द रियालिटी। लिसन टू द रियालिटी, आपका 5 प्लेयर्स एग दिया, अंडा दिया। हमको लगा केएनएन का टीम खेलता, ऑल चिकन्स। आप क्रिकेट छोड़ो, फॉरगेट अबाउट क्रिकेट, फॉरगेट अबाउट क्रिकेट, और मुल्क का सिचुएशन हालात पे तवज्जो दो। दैट इज माय रिक्वेस्ट। और फिर आपका क्रिकेट टीम जो है लाहौर में, हाउ योर क्रिकेट टीम वुड हैव वन, लाहौर में कैसे जीत सकता? नो no. क्या मतलब, मैं समझा नहीं, लाहौर में क्यों नहीं जीत सकता? यस ओके, आई आस्क क्वेश्चन। अभी बोलने का कि वहां पे पावर में कौन? मुस्लिम लीग नून नवाज, और प्रेसिडेंट बोर्ड का कौन? आसिफ अली जरदारी साहब। शरीफ ने सारा प्लेयर अपना जानिब डाल दिया, अपना तरफ में डाल दिया, ठीक है, वो नहीं चाहता, ताकि कप जो है वो वजीर आजम या गवर्नर से वसूल करे। मेरे ख्याल में आप फजूल बातें कर रहे हैं। नो नो, टॉक रियलिटी, टॉक सच, बात बोलना, इट इज गॉड। ऐसी कोई बात नहीं है, एजाज भट्ट साहब, उनका ताल्लुक लाहौर से ही है और बहुत अच्छे इंसान है वो। द चेयरमैन ऑफ द बोर्ड शुड बी अ बैड मैन। अच्छा आदमी बोर्ड का चेयरमैन नहीं होना मांगता। क्यों? अच्छा आदमी होता अपना फ्रेंड्स और प्लेयर्स और रिलेटिव्स को सपोर्ट करता। आपको क्रिकेट बोर्ड के अंदरूनी मामलात में बोलने का हक नहीं है। आपका क्रिकेट का अंदरूनी मामलात का वजह से क्रिकेट बोर्ड का बैरूनी मामला खराब हो गया, फिनिश, इट्स ऑल गॉन। हमारा बोर्ड बहुत अच्छा है। देन व्हाट इज द रीजन इमरान खान गेव द आइडिया टू द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान दैट क्रिकेट बोर्ड को खलास मांगता, क्रिकेट बोर्ड को खत्म करना मांगता? व्हाई? इमरान खान अगेंस्ट क्रिकेट बोर्ड, माजिद खान अगेंस्ट क्रिकेट बोर्ड, एंड दिस मियादाद अगेंस्ट बोर्ड, एंड हनीफ मोहम्मद अगेंस्ट बोर्ड, दे ऑल आर अगेंस्ट बोर्ड। ये सब पुराने खिलाड़ी हैं, ज़हीर अब्बास, हनीफ, इमरान, मियादाद, ये लोग क्रिकेट भूल चुके हैं। नो नो नो, बट वर्ल्ड हैज रिमेंबर्ड देम। वर्ल्ड ने जो अभी रेटिंग दिया, बोला दे आर द बेस्ट प्लेयर्स इन द वर्ल्ड। राणा टुंगा ने भी बोर्ड पर, राणा टुंगा केस डिफरेंट, राणा टुंगा, व्हाट डिड राणा टुंगा वाज दैट ही केस ऑन द बोर्ड। तो मुकदमे से क्या होता है? हमारा श्रीलंका में चीफ जस्टिस आराम से कुर्सी पे बैठता, आपका पाकिस्तान में लॉयर फुटपाथ पे बैठता और चीफ जस्टिस ट्रक पे बैठता। आपको पाकिस्तान के बारे में बहुत ज्यादा जानते हैं। हाँ, बहुत ज्यादा जानते हैं आप पाकिस्तान के बारे में। आई कैन ओनली टेल यू वन थिंग, यू आर सिटिंग बिहाइंड द विकेट, आई एम टेलिंग यू वन थिंग, क्रिकेट बोर्ड को चेंज करना मांगता। ऐसा नहीं हो सकता, पाकिस्तान में एवरीथिंग इज पॉसिबल, सब हो सकता है। कैसे हो सकता है? हाँ, कैसे हो सकता है? क्या कैसे? क्रिकेट बोर्ड चेंज कैसे हो सकता है? सिंपल, फाटा में तुम्हारा जितना फौज, फाटा का फौज को ला के क्रिकेट बोर्ड के ऊपर लगा दो, एवरीथिंग फाइन, एकदम ठीक। मेरे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, अगर वक्त होता भी तो मैं मजीद आपसे गुफ्तगू करना नहीं चाहता। मुरलीधरन मेंडिस, मुरलीधरन मेंडिस, मुरलीधरन मेंडिस मीन्स गुड बाय। लेकिन चलते चलते आई वॉन्ट टू टेल यू वन थिंग। क्या? फर्स्ट टाइम इन पाकिस्तान हिस्ट्री, कॉन्ग्रेचुलेशन, फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान डेमोक्रेसी आया, एंड आई एम वेरी हैप्पी, वेरी वेरी हैप्पी। यू नो व्हाई? क्यों? फर्स्ट टाइम एक सिविलियन ने एक कैप्टन को निकाला, डेमोक्रेसी। शुक्रिया बहुत बहुत, थैंक यू मेंडिस मुरलीधरन। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।